जब घर के सारे लोग सो जाएं, घर के सारे बंदे सो चुके हों, आप उठकर किसी सुनसान जगह पर जाएं, जैसे कि घर की छत पर चले जाएं, घर के आंगन में आ जाएं, उस जगह से दूर हट जाएं जहां पर लोग सो रहे हैं, या घर के बाहर भी जा सकते हैं। किसी भी जगह पर खड़े होकर आपका मुंह काबा शरीफ की तरफ हो, आप जाइएगा। सबसे पहले एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़िए, जो भी दुरूद पाक याद है, सबसे छोटा दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं। उसके फौरन बाद अल्लाह तबारक व तआला की 2 इस्म मुबारक, या हन्नानू या मन्नानू, ये दोनों